आज हम जानेंगे I/E के बारे में, जो वेंटिलेटर सेटिंग होती है। इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी, जो सांस लेने का समय होता है। 1:2, 1:2 का मतलब ये होता है 1 सेकंड में सांस लेना और 2 सेकंड में सांस को छोड़ना। तो ये नॉर्मल मरीजों में 1:2 ही होता है। दूसरा, ये अगर COPD अस्थमा का मरीज होता है तो उसमें 1:3 भी कर देते हैं, 1:4 भी कर देते हैं। और इसको इसलिए करते हैं कि हाइपर वेंटिलेट ज़्यादा कराएं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि इस पर 1:3 भी 1:2 भी रखते हैं। तो हाइपर वेंटिलेट मतलब सांस जो होती है रिस्पिरेटरी, उसको हम बढ़ा देते हैं, जैसे 22-25 तक कर देते हैं। COPD अस्थमा में बेसिकली यही होता है। दूसरा ये है कि ARDS का मरीज अगर होता है तो उसमें 1:1 भी करते हैं और 1:2:1 भी करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है तो 1:1 कर देते हैं या 2:1 भी कर देते हैं। जैसे कि बहुत ज़्यादा निमोनिया या है पल्मोनरी एडिमा वगैरह होता है तो हम इसको कम ज़्यादा करते हैं, ताकि हमारा ऑक्सीजन लेवल जो है वो मेंटेन हो सके। इसीलिए वेंटिलेटर की I/E जो है वो सेटिंग बहुत महत्वपूर्ण होती है।